1.1 का ब्लॉक है, 1.1 के रेंज। ये फ्रंट साइड पिस्टन की है, ये एल्डिंग की साइड में वाइट साइड थोड़ा है, ये टॉप से वाइट साइड इधर एल्डिंग है, और ये सेकेंड रिंग इस साइड में और फर्स्ट रिंग इस साइड में। क्या हो गया? हो गया 100 रुपये। चला ही देख लो, पेच कर लो, अभी देख लो पेच कर लो। प्लस माइनस पेचकस, प्लस माइनस छोटू पेचकस दिख रहा है। प्लस माइनस वहाँ गाड़ी पर रहे। अरे वहाँ यार गाड़ी पर अल्टो पे। अल्टो के अंदर देख लो। सारा दूसरों के टाइट पड़ते वो तो जरा किले सारा पता है नरम हो गया। गाड़ी चला। ले आए। देखो जो मिलने को है। हाँ ये कहाँ जाएगी? साइड है। ये एल्बम पे चारों पिस्टन यार कलो क्लीन करिए, बहुत हाथ रगड़त करो।
हाँ यार, बोल रहा जहाँ पर कैसे दिखाई दो। ये बगाओ नीचे तेरा हम के काट कर दी बंद कर दे दिखाई नहीं जा तुम क्या बने आगे बढ़ाइए तुम आगे बढ़ाइए
कंधे ముందుకెళ్ళు जो बनाओ तुम्हें एक्सपीरियंस है ना
देखो इधर इधर चलो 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 बनाए लगी बनाए लगी हम बनाएंगे रेड वाला बंद कर इधर आ गई इधर आ गई उधर करना नहीं चल चलती प्याज बहुत जुल रहा है दोबारा मतलब गोटी रह जाती जाना है लंबी वाली गोटियाँ क्या जो तुम रखो जय रखो लंबी रॉयल एनफील्ड दिखाई दे तो कितना रात में को शाम भाग गया शाम में बात है धीरे धीरे आवाज बंद कर दे नहीं ओके बंद कर ले बनेंगे टाल में हाँ टाल जल्दी काट के जल्दी चलो चक्कर लगा
बनाया हमने। बंद करो। हैं? बंद करो। चलती है, बंद करो। बंद करो। बंद करो। लगाओ दिखाना है, रुको। Saib, oh Saib. बंद करो, बंद करो। एक सलाद समोसा मिल ले आओ। अंधेर हो जाते हैं। समोसा अब मीठे का को दे रहे बंद करो। अपना गाड़ी सफाई नहीं करते। अंदर ले जाओ। चलो
टाइट है बढ़िया। हाँ बहुत अच्छा है। तो फिर उसकी दाबी रख ले। बेस्ट है। तो 300 रुपये देख लो बस इतने जल्दी इतनी मेहनत नहीं पड़ेगी आराम से आओ आराम से आराम से
सेंसर के ऊपर का